إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دینی بھائیو بزرگو عزیزو ہم رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے کے آخری حصے میں داخل ہو گئے ہیں. یہ مبارک مہینہ آیا اتنی تیزی کے ساتھ چلا گیا, ایسا لگتا ہے کہ ابھی تو دو دنوں پہلے شروع ہوا تھا. اتنی تیزی کے ساتھ یہ مبارک مہینہ گزرتا گیا, اب گنتی کے چند دن باقی ہیں. اس موقع پر ہمارے اور آپ کے لیے جو سوچنے کی چیز ہے, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور نصیحت کی روشنی میں, وہ یہ چیز ہے کہ ہم نے اس مبارک مہینے کو پانے کے بعد اب تک کیا حاصل کیا ہے, ہمارے دل میں کیا خیال پیدا ہوتا ہے اس سلسلے میں کہ اس چانس اور اس مبارک موقع کو اس ہم نے کس طرح استعمال کیا ہے. کیونکہ یہ موقع اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا ہے تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ بندہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا لے, ہم بھرپور فائدہ اٹھا لیں. تو ہم جس طرح کسی چانس اور کسی اچھے موقع پر اپنے آپ کو اس کے پیچھے لگا دیتے ہیں, کسی خاص مناسبت اور سیزن پر, جب کوئی خاص سیزن ہوتا ہے کام کا کمائی کا, تو ہم اپنی طاقت جھونک دیتے ہیں کہ یہ موقع کو ہم ضائع نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ یہ موقع ہے, ایک سیزن ہے جو چھوٹے سے پیریڈ کا ہمیں ملا ہوا ہے, اور آدمی یہ سوچتا ہے کہ ہاں ہم نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا. ایسے ہی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی روشنی میں ہمیں آج یہ دیکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے ہوئے اس موقع کا ہم نے کتنا فائدہ اٹھایا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اور آپ, ہمارے آپ کے دین میں یہ بات بہت صراحت کے ساتھ ہے رمضان کے تعلق سے, کہ وہ لوگ بدقسمت ہیں, وہ لوگ محروم ہیں, وہ لوگ اللہ کی رحمتوں سے دور ہیں جنہیں یہ مبارک مہینہ ملا اور اللہ تعالیٰ سے بخشش نہیں کرا لی اپنی, وہ بخشش سے محروم رہ گئے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہماری بخشش کے لیے خاص طور پر اس مہینے کو ہمارے لیے سال میں لاتا ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے ہوئے غلطیوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی کر کے, توبہ کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی کروا لیں. یہ اصل ہے میرے بھائی, یہ اصل ہے. آپ دیکھیے آخری عشرے کی چند دن باقی ہیں, آج 24 رمضان ہے, 25 تاریخ شروع ہوگی مغرب سے, 25 رات شروع ہو جائے گی. آخری عشرہ بہت اہم ہے, بہت اہم ہے.
पूरे साल के 10 दिन और पूरे साल में जो 10 रातें हैं ये सबसे अफजल है। ज़िलहिज्जा के 10 दिन वल्फज्र वलयाली नश्र, ज़िलहिज्जा के 10 दिन वो 10 दिनों के एतबार से अफजल है। और ये 10 दिन रमजान मुबारक के आखिरी अशरे के ये रातों के एतबार से अफजल है। देखिए इन अफजल आयाम और अफजल रातों में जिनमें अल्लाह ताला ने एक रात लैलतुल कद्र की रखी है, शबे कद्र की रखी है, उसमें हम अल्लाह ताला से क्या मांगते हैं? अल्लाह ताला से माफी मांगते हैं, उसके अफ़ और मग़फ़रत का हम सवाल करते हैं। ये चीज हमारे दिल की गहराई से हो, इस जज्बे के साथ हो कि अल्लाह ताला ने माफ करने के लिए मौका हमें दिया है तो हमें माफी अल्लाह ताला से माफी तलाफी तौबा करनी है। अगर हम इससे महरूम रह गए तो गोया कि हम अल्लाह ताला के दिए हुए चांस से महरूम रह गए, हमने खो दिया, हमने एक मौके को खो दिया। ये चीज हमें इस वक्त इन अय्याम में इन घड़ियों में सोचने की है कि क्या अल्लाह ताला के दिए हुए इस मौके को हमने फायदा उठा लिया? हमारे दिल में अल्लाह ताला के ताल्लुक से यकीन हो, हम जब अल्लाह ताला से माफी मांगे और तौबा करें तो ये यकीन हो कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर जब उनकी माओ से ज्यादा मेहरबान है तो अल्लाह ताला हमें क्यों नहीं माफ करे? जब बंदे को यकीन होता है अपने रब से तो यकीन के साथ वो मांगता है। हम अपने भाइयों में जहां हम एक दूसरे से यकीन रखते हैं, ट्रस्ट रखते हैं, तो कितना यकीन और कॉन्फिडेंस रखते हैं। हमारा अपने भाइयों और अपनी माँ से जितना कॉन्फिडेंस हो सकता है उससे ज्यादा कॉन्फिडेंस अपने रब पर हो कि अल्लाह ताला हमें माफ करने वाला है। तो अल्लाह ताला तब उस वक्त क्या कहता है कि बंदा अगर जमीन भर गुनाह लेकर के आता है और दिल से तौबा करता है, रोता है, आइंदा ना करने का आज़म करता है, अहद करता है अल्लाह ताला से, तो अल्लाह ताला जमीन और आसमान भर बख्शिश लेकर के आता है। मेरे भाइयों ये बहुत बड़ी चीज है, हमारे दिल में अगर हो तो हम ऐसे मौकों को या किसी भी मौके को हम जहां अल्लाह ताला से रुजू का और अल्लाह ताला से तौबा का और मग़फ़रत का मौका समझते हैं, हर वक्त अल्लाह ताला के दरवाजे खुले हैं मग़फ़रत और बख्शिश के लिए, यहां तक कि वो दरवाजा आखिरी वक्त में बंद हो जाए। जब गरगरा हो बंदे का, आखिरी वक्त जब है कि अब बंदे के लिए कोई माफी का वक्त नहीं, उसके अलावा खुला है अल्लाह ताला का दरवाजा। लेकिन कुछ मौके, कुछ अवकात ऐसे हैं, कुछ घड़ियां, कुछ रातें ऐसी हैं जिनमें खुसूसी रहमत अल्लाह ताला की तरफ से होती है, खुसूसी मग़फ़रत का मामला अल्लाह ताला से उसकी तरफ से होता है। वही खुसूसी मामला अल्लाह ताला की तरफ से ये मौके का है कि जिसमें हम अल्लाह ताला से सवाल करते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नका अफू, अल्लाहुम्मा इन्नका अफू तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्नी, अल्लाह ताला तो अफू है, बेपनाह माफ करने वाला, तू तो माफी पसंद करता है। बंदे आपस में एक दूसरे को माफ करते हैं तो अल्लाह ताला को इतना महबूब है कि जब बंदा अपने किसी भाई को माफ करता है, कोई भाई किसी भाई को, कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को उसकी की हुई ज्यादतियों के बावजूद भी माफ करता है, तो अल्लाह ताला कहता है तुम तो माफी के मेरे मुस्तहिक हो क्योंकि मेरे बंदे की ज्यादती पर तुमने उसे माफ किया। तो हम उस कहते हैं जब अल्लाह ताला तो अफू है, तो माफी पसंद करता है। माफी पसंद का मतलब एक दूसरे को माफ करें, ये मामला अल्लाह को बहुत पसंद है। तो अल्लाह ताला से बंदा करता कहता है माफ अन्नी, तुझे माफी पसंद है, हम माफ करते हैं अपने भाइयों को एक दूसरे को, ऐ अल्लाह ताला तुझसे माफी का हम आज सवाल करते हैं, ऐ अल्लाह तू मुझे हमें माफ कर। तो माफी इससे साबित होता है कि कद्र की रातों में, ताक रातों में, आखिरी अशरे में जिसमें कोई ना कोई रात कद्र की होती है, शबे कद्र की होती है, उसमें बंदे का सबसे बड़ा सवाल अल्लाह ताला से, सबसे बड़ी तलब और सबसे बड़ा टारगेट क्या है? सबसे बड़ा टारगेट उसका यह है कि अल्लाह ताला से माफी मांगे और माफी हासिल कर ले, ये टारगेट उसका होना चाहिए। यही मुझे एहसास अपने आप को दिलाना है, आप सबको यही एहसास दिलाता हूं कि हम एहसास करें कि क्या हम इस मरहले में हैं, क्या हमारा मामला ऐसा है कि हम अल्लाह ताला से अफ़ू और माफी
का मामला कर रहे हैं, अल्लाह ताला से मगफरत हम चाहते हैं। मगफरत चाहने वाला बंदा, देखिए मगफरत चाहने वाला बंदा कभी महरूम नहीं होता। दिल से अपने गुनाहों पर तौबा करके अल्लाह की माफी चाहने वाला बंदा कभी महरूम नहीं होता। कुछ भी उसने किया हो लेकिन उसकी नीयत अच्छी हो, आइंदा उन गुनाहों से बचने का उसका सच्चा इरादा पक्का आज़्म हो, कुछ भी किया हो, जब जमीन भर गुनाह लेकर के बंदा आए और अल्लाह जमीन और आसमान भर बख्शिश लेकर के आए तो क्या बचता है बदले के लिए। लेकिन सच्ची तौबा जरूरी है, यकीन का मामला जरूरी है। अल्लाह ताला से लापरवाहों की तरह ना मांगो, अल्लाह ताला से यकीन के साथ मांगो, इस ईमान के साथ कि कोई भी मुसलमान अल्लाह ताला से जब मांगता है दुआ करता है तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल कर देता है। हदीस में आता है कि जब भी कोई मुसलमान अल्लाह ताला से दुआ करता है तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल कर लेता है। ये यकीन हमारे दिल में हो कि अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल कर लेगा। हमारे मामलात गलत हों, हमने कारोबार गलत किया है, हमारे अखलाकियात के पहलू कहीं कमजोर थे, हमने लेन देन में गलतियां की हैं, हमने तिजारतों में गलतियां की हैं, हमने और बहुत सारे मामलात सूदी गैर सूदी लेन देन में धोखा जुल्म कहीं कसर, लेकिन जब बंदा अल्लाह ताला से तौबा करेगा कि आइंदा हम ये नहीं करेंगे अल्लाह, तेरे हुक्म और तेरे जाब्ते की पाबंदी करेंगे तो अल्लाह माफ करेगा। क्योंकि जब हदीस में आता है कि अल्लाह ताला अपने बंदे के गुनाह अपने बंदे की दुआओं को कबूल करता है, रद्द नहीं करता, रद्द नहीं करता दुआएं अल्लाह ताला। दुआ के आदाब हैं, जाब्ते हैं। सच्ची दुआ सच्ची तौबा करने के लिए यही जाब्ता है कि गुनाहों पर शर्मिंदा हो, पक्का इरादा हो, आइंदा हम ये गुनाह नहीं करेंगे, और अल्लाह ताला से माफी मांगने में यकीन के साथ अल्लाह ताला से माफी मांगे, अल्लाह ताला माफ करने वाला। मेरे भाइयों, ये बात एक खसूसियत के साथ करनी थी मुझे अपने आप से और आप सब से कि हम सबको अल्लाह ताला से इस वक्त माफी मांगना चाहिए, और ये महीना और ये घड़ी हमारे लिए ये माहे मगफरत हो जाए, ये घड़ी हमारी बख्शिश की घड़ी हो जाए। क्योंकि हदीस में आता है अल्लाह के नबी मिंबर पर चढ़े और आपने फरमाया आमीन, लंबी रवायत है, आपने बताया अपने सहाबा को कि मेरे पास अभी जिब्रील आए थे, उन्होंने कहा कि वो शख्स अल्लाह ताला की रहमत से दूर हो जाए। कौन सा शख्स? जिसे ये महीना मिल जाए रमजान का और वो अल्लाह ताला से बख्शिश ना करवा ले। हजरत जिब्रील दुआ करते हैं तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैंने कहा आमीन, आप फरमाते हैं आमीन, दुआ जिब्रील करते हैं आमीन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। किनके हक में, किनके अगेंस्ट में? उनके अगेंस्ट में जिसे यह रमजान मिला और अल्लाह ताला से बख्शिश नहीं करवाई। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला से हम ये भी दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें तौबा करने वाला बनाए, हमें उन महरूमों में से बचाए जिन्हें मुबारक महीना मिला और उन्होंने अल्लाह ताला से तौबा नहीं कर ली। इस मौके पर एक बात और आपसे कहनी है, वो बात यह है कि देखिए इस रमजान के महीने की एक खास पहचान है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं मुझे वो लोग महबूब हैं जो लोग इस महीने में ज्यादा खर्च करते हैं। क्यों? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सच्चे मुत्तबे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तिदा सच्ची है। कौन सी इख्तिदा? किस माने में? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यह था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने में आप सबसे सखी थे, आप सबसे सखी थे, आपसे ज्यादा कोई सखी नहीं था, आपके पास कोई माल नहीं होता था, लेकिन जो कुछ आता था मैं सब देते रहते थे, लेकिन रमजान के महीने में आपकी सखावत बे इंतहा होती थी, बे इंतहा। ये अमीर और गरीब में तफरीक नहीं है, अमीर अमीरी की हैसियत से खर्च करेगा, गरीब अपनी गरीबी की हैसियत से खर्च करेगा, लेकिन उसकी एक पहचान हो
उसकी एक पहचान हो कि उसके नबी का एक तरीका था रमजान में कसरत के साथ खर्च करने का, तो वो कसरत के साथ खर्च करता है। कोई आदमी रुपयों में खर्च कर सकता है, कोई हजारों में खर्च कर सकता है, कोई लाखों में खर्च कर सकता है, माल दिया हुआ अल्लाह का है, उसे खर्च करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को और इस महीने के इस इम्तियाज को कायम रखना चाहिए। जो लोग रमजान के महीने में जकात निकालते हैं, जकात उस माल पर है जिस पर साल गुजरा हो, वो सोने चांदी में हो, नकद में हो या माली तिजारत में हो, ऐसी प्रॉपर्टियां जो तिजारत के लिए खरीदी गई हैं उन पर साल गुजरे का जो जकात लागू है, को इल्ला एकी की बंदे के पास अदायगी की कोई सूरत नहीं है और या उसकी कोई ऐसी शक्ल है जिसको उसने तय किया है, वरना जकात लागू है। कोई लॉकडाउन से ना नमाज का फरीजा खत्म होता है ना जकात का फरीजा खत्म होता है। हम सबको डरना चाहिए अल्लाह ताला से, हम सबको इस तौर पे डरना चाहिए कि जब हम दुनिया की किसी मसाइल में जब हम गिरते हैं और अल्लाह से मदद मांगते हैं तो दुनिया के मसाइल अल्लाह ताला हमारे आसान करता है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जहां बनती है, जहां खर्च करने के इशू और पॉइंट आते हैं, वहां हम कहीं ना कहीं से हाथ पैर मारते हैं और अल्लाह ताला रास्ता निकाल देता है। जो लोग रमजान के महीने को जकात के लिए खास करते हैं, ये जकात में हम जकात रमजान के महीने में देंगे, कोई वजह नहीं है कि वो जकात को टालें इल्ला की मजबूर। मजबूरी उसको कहते हैं कि आदमी का कोई घरेलू मसला आ गया, कोई निजी मसला आ गया, कोई दिक्कत आ गई किसी किस्म की, वो अपने मसलों को हल कर लेता है। अल्लाह के मसलों को हल करना दुनिया की मुश्किलात से बचने के लिए और बचाने के लिए जरूरी है। अल्लाह ताला नियतें देखता है। हदीस में आता है कोई माल सदका से घटता नहीं है, किसी की इज्जत अपने भाई को माफ करने से घटती नहीं है। ये बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के बताई है, कसम खा के। हमें यकीन दिलाने के लिए नबी कसम खाते हैं कि माल सदके से घटता नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों एक बात यह कहनी थी कि देखो कोई उज्र माजरत बंदे को अल्लाह ताला के दिए हुए माल उसके ऊपर वाजिब हक के सिलसिले में टाल मटोल नहीं करना चाहिए। जैसे हमारी जरूरियात हैं ऐसे हमारे गरीब भाइयों की जरूरियात हैं, गरीब रिश्तेदारों की जरूरियात हैं, तालीम और दीन के मिशन की जरूरियात हैं, तलबा और उलमा के मसाइल हैं। आप बताइए हमारी जरूरियात के लिए हमें कहीं ना कहीं से सोर्स मैसर हो जाता है और दूसरी जरूरियात जहां हम ये नहीं समझते कि हम यहां भी रिस्पॉन्सिबल हैं, यहां भी हम हमारी ड्यूटी है, वहां आदमी टाल देता है। बचना चाहिए। मैं अपने को और आप सबको नसीहत करता हूं कि अल्लाह ताला से मदद मांगे, नीयतें अच्छी रखें, अल्लाह ताला रास्ता खोलता है। ऐसे भी सदकात और खर्च करने से बलाएं टलती हैं। हदीस में आता है बला आती है और सदकात और दुआएं जब जाती हैं ऊपर तो टकरा जाती है, वो बलाओं से लड़ जाती है और अल्लाह ताला से दुआ और अल्लाह ताला की मदद होती है कि बलाएं उसकी बुनियाद पर टल जाती है। हम बहुत सारी चीजों पर ईमान रखते हैं, ईमान के बगैर हम मुसलमान नहीं हैं, इन बातों पर ईमान रखना भी जरूरी। आखिरी बात यह मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज किया है ज़कातुल फितर, फर्ज किया है सदक़े फितर हर बंदे की तरफ से एक सा, तो ये गल्ले में होना चाहिए, ये खुराक में होना चाहिए। कीमत की अदायगी से बचना जरूरी है क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा और सलफ से चीज साबित नहीं है। और उसका तरीका यह है कि ईद की सुबह में खर्च किया जाए। उलमा कहते हैं ईद उल अजहा की नमाज और ईद उल फितर के मुकाबले में, ईद उल अजहा हम जल्दी पढ़ते हैं, ईद उल फितर थोड़ी सी देर, उसमें कहते हैं एक मकसद ये भी है मसलहत कि ताकि सुबह में आदमी अपना सदकतुल फितर मुस्तहकीन को, गरीबों और मिस्कीनों को बांट दे। जायज है कि एक दो दिन पहले अदा कर दे, ये जायज है, इसका भी सबूत है कि सहाबा एक और दो दिन पहले अदा करते थे, ये भी फर्ज है। जैसे निसाब वाले पर ज़कात फर्ज है, ऐसे हर शख्स के ऊपर सदकतुल फितर फर्ज है। सदकतुल फितर के बारे में प्यारे नबी फरमाते हैं बंदे के लघु, बंदे के रफस और गलतियां जो रमजान के पीरियड में इबादतों में हुई हैं, अल्लाह ताला इसके जरिए उसे कफारा बना देता है, ये कफारा बन जाता है।
इसलिए इसका लिहाज और इसका एहतमाम करना जरूरी है। आखिर में हम दुआ करें अल्लाह ताला से और दुआ करते रहें जो मौका है कि अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल फरमाए। बिलखुसूस इस मौके पर ये दुआ करें कि अल्लाह ताला ये वबा जिसने हिला दिया है सारी दुनिया को, घुटने पर पहुंचा दिया है सारी दुनिया को, अल्लाह ताला दुनिया को सबक लेने की तौफीक दे। हम दुआ करें हम भी सबक लें। देखिए कितनी मुश्किलात से हम गुजर रहे हैं, कैसे हालात हैं। अल्लाह ताला चाहता है सबक लो, इस दुनिया की कोई हैसियत और हकीकत नहीं है। इस दुनिया के पीछे अपने आप को दीवाना और पागल मत कर दो। कल और अल्लाह को भुला करके अल्लाह ये सबक देना चाहता है। देखिए कितने जवान बुजुर्ग हमारे रिश्तेदार पिछले रमजान में हमारे साथ थे और इस बीमारी ने उन्हें लुक्मे अजल बना दिया, शिकार कर लिया, इसने पंजे को गाड़ा और उन्हें मौत के घाट उतार दिया। अल्लाह ताला उनकी मौत फरमा दे। जो हमारे भाई बहने बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें शिफा दे दे। जो हमारी फैमिलियां इन बीमारियों की वजह से हर तरह की जिस्मानी जहनी मादी परेशानियों में मुब्तला है अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को आसान कर दे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क और प्रशासन की कोशिशों में ईमानदारी दे, वो कोशिशें करे ताकि ज्यादा से ज्यादा बेहतर से बेहतर ढंग से अल्लाह की मदद हो, इस महामारी पर काबू पाया जाए। और हम दुआ करें अल्लाह ताला से बिलखुसूस कि ये मौका जो हमारे लिए मगफरत का आया है अल्लाह ताला इस मौके को हमारे लिए मगफरत का मौका बना दे। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबी करीम अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन व आख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।